नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल घर का वैद में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे खांसी के बारे में। अगर आपको खांसी की शिकायत रहती है, चाहे आपकी खांसी कुछ दिन से हो या बहुत पुरानी हो, तो आज इस वीडियो में बहुत ही बढ़िया नुस्खा बताने वाला हूँ। ऐसी होम रेमेडी बताने वाला हूँ जिसका आप इस्तेमाल करके पुरानी से पुरानी खांसी को बहुत ही तेज़ी से, बहुत ही आसानी से ठीक करने वाले हैं। दोस्तों, जो नुस्खा आज मैं आपको बताऊंगा उससे सूखी खांसी और कफ वाली खांसी दोनों में बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। अगर आप तरह तरह की दवाइयों का इस्तेमाल करके थक गए हैं तो एक बार इस नुस्खे को ज़रूर ट्राई करना, आपको रिजल्ट बहुत ही बढ़िया मिलेगा। तो चलिए बिना किसी देर किए वीडियो में आगे की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों, खांसी का ये नुस्खा जो हम बताने वाले हैं, ये आप बड़ों को भी दे सकते हैं और बच्चों को भी इस्तेमाल करा सकते हैं। इसको बनाने के लिए सिर्फ 5 चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी और ये पाँचों चीज़ें आपको आसानी से किचन में मिल जाएंगी। सबसे पहले जो चाहिए वो है काली मिर्च। दोस्तों, काली मिर्च जो होती है, इसके अंदर ऐसी प्रॉपर्टीज होती हैं जो आपके सीने के अंदर जमा कफ होता है, बलगम जो चिपक जाता है आपकी सांस की नालियों में, उसको ये पतला करके साफ करके बाहर निकालने का यह काम करती हैं, जिससे आपकी सांस की नालियाँ साफ होती हैं, इन्फेक्शन दूर होता है, जिससे आपकी खांसी को कम करने में मदद मिलती है। दूसरी चीज़ जो है आपको इस्तेमाल करनी है वो है काला नमक। काला नमक सूखी खांसी को भी कम करता है और बलगम वाली खांसी, कफ वाली खांसी को भी कम करने में मदद करता है, आपकी सांस की नालियों को आराम देता है। तीसरी चीज़ जो है वो है अजवाइन। दोस्तों, अजवाइन भी आपकी खांसी जुकाम को ठीक करने के लिए बहुत ही बढ़िया चीज़ है। इसके अलावा आपको चाहिए हरी इलायची यानी छोटी इलायची। छोटी इलायची के अंदर कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज होती हैं जो आपके इन्फेक्शन को दूर करती हैं, चेस्ट के अंदर जो बलगम जम जाता है उसको ये ठीक करती हैं और आपको खांसी जुकाम में भी इससे फ़ायदा मिलता है। जो आखिरी चीज़ वो चाहिए अदरक। अदरक के अंदर ऐसी प्रॉपर्टीज होती हैं जो आपके चेस्ट के अंदर जो इन्फेक्शन हो जाता है उसको ये दूर करती हैं, आपके फेफड़ों के अंदर सूजन आ जाती है उसको कम करने का काम करते हैं और खांसी जुकाम को भी ठीक करने में मदद करता है। इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको चाहिए 1/4 चम्मच काली मिर्च का पाउडर, 1/4 चम्मच काला नमक का पाउडर, 1 चम्मच अजवाइन, 4 चम्मच आपको चाहिए कसा हुआ अदरक और 4-5 आप ले लीजिए छोटी इलायची और इस इलायची को आप बीज निकाल कर रख लीजिए। इन पाँचों चीज़ों को आप मिला लीजिए अच्छी तरीके से और इसके बाद आप ले लीजिए 5 चम्मच गुड़। इस 5 चम्मच गुड़ को आप कढ़ाई के अंदर डाल दीजिए और इसमें थोड़ा सा पानी मिला दीजिए जिससे चिपके ना कढ़ाई में। आपको धीमी आंच पर गैस के ऊपर रख दीजिए। जब आपका गुड़ पिघल जाए, इसके अंदर आपको डालनी है वो सारी चीज़ें जो आपने आपस में मिलाई थी। ये जो गुड़ है इसको ज़्यादा नहीं पकाना है, ज़्यादा अगर आप पका देंगे तो ये कड़वा हो जाएगा और टेस्ट में बहुत ही बुरा लगेगा। इसलिए जब वो हल्का सा पिघलना शुरू हो जाए तभी आपको सारी चीज़ें डाल देनी है और डालने के बाद 1 से 2 मिनट आपको पकाना है। लेकिन ध्यान ये रखना है, आँच जो है तेज़ रहनी चाहिए और गुड़ चिपकना नहीं चाहिए। अच्छी तरह से पकाने के बाद इसको कांच के जार के अंदर डाल के रख लीजिए। इस नुस्खे को आपको लेना है आधा चम्मच सुबह और आधा चम्मच रात को सोते समय। सुबह में आप इसे किसी भी टाइम ले सकते हैं, लेकिन रात को सोते समय ही लें। और जब भी आप इसे लें तो हमेशा गर्म पानी से लें। इसके लेने के बाद आपको कोई ठंडी चीज़, कोई खट्टी चीज़ इस्तेमाल नहीं करनी है और स्मोकिंग वगैरह का भी परहेज़ रखना है। इसको लेने के 10 मिनट बाद ही खांसी कम होना शुरू हो जाएगी। 3 से 7 दिनों में ही आपकी खांसी में आराम मिल जाएगा। अगर खांसी बहुत ही ज़्यादा पुरानी है तो आप इसे 7 दिनों से ज़्यादा भी ले सकते हैं, इससे कोई नुकसान आपको नहीं होगा। दोस्तों, जो नुस्खा बताया है 10 साल से छोटे बच्चों को ये नहीं देना है। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल घर का वैद को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।